कैसे पता चलेगा गाड़ी का किस चीज का मसला है? इस गाड़ी के या तो फ्यूल पंप या इंजेक्टर का मसला है। मैं अभी गाड़ी स्टार्ट करूंगा और गाड़ी मिसिंग करेगी। जब मैं ऊपर से इसको पेट्रोल डालूंगा तो फिर गाड़ी ठीक हो जाएगी। ये अभी स्टार्ट करेगी। ये मैंने स्टार्ट की अभी गाड़ी मिसिंग कर रही है। ये देखें, ये काम आप खुद नहीं करेंगे, किसी अच्छे मैकेनिक से करवाएंगे। इस दौरान गाड़ी को आग भी लग सकती है। जब मैंने इस गाड़ी को ऊपर से पेट्रोल डाला तो गाड़ी की मिसिंग ठीक हो गई। पहले गाड़ी मिसिंग कर रही थी, जब मैंने ऊपर से पेट्रोल डाला तो मिसिंग ठीक हो गई। इसका मतलब है यहाँ तो गाड़ी के इंजेक्टर खराब हैं, यहाँ गाड़ी का फ्यूल पंप खराब है जो कि पूरा पेट्रोल नहीं दे रहा। अभी हम इंशाल्लाह इसको क्लियर करेंगे। अल शीव ऑटो के EFI इलेक्ट्रीशियन कार इसी आपके बाद। अल्लाह हाफिज़।